बंदर अपने बाप के पैर देखकर वहां से चला जाता है। वो एक गड्ढा खोदता है, फिर उसमें मांस के टुकड़े लगाता है। मगरमच्छ मांस के लालच में आकर गड्ढे में फंस जाते हैं। बंदर बहुत खुश होता है। वो उस गड्ढे में बम फेंक कर उनका काम तमाम कर देता है। फिर उन्हें एक ट्रॉली में उठाकर ले आता है। बंदर मगरमच्छ की खाल काटने लगता है। खाल को समेट कर ले जाता है। सिलाई मशीन से उस खाल के जूते बनाता है। बंदर जूते अपने बाप को देता है। बाप जूते पहनकर बहुत खुश हो जाता है। जूते चेक करने के लिए दोनों बाहर चलते हैं, लेकिन एक हरामी बकरा सब कुछ देखकर पुलिस को कॉल कर देता है। बहुत सारी पुलिस आती है और शरारती बंदर को गिरफ्तार करके उसे जेल ले जाती है। बाप सब कुछ देख लेता है, लेकिन पिक्चर अभी बाकी है मेरे दोस्त।